इंडिया की 70% पॉपुलेशन इस रॉड से गर्म पानी करके नहाती है। ये रॉड ने कई लोगों की जान ली है। 3 यूजफुल टिप्स बताता हूं जिससे आप इस रॉड को सेफली यूज कर सकते हो। घर में रखी हुई पुरानी रॉड यूज कर रहे हो तो एक बार इलेक्ट्रिशियन से चेक करवा लो, कहीं वायर में कट या डैमेज तो नहीं। स्टील बकेट बिल्कुल भी यूज मत करना, इससे करंट का खतरा होता है। प्लास्टिक बकेट यूज करो जो सस्ती होती है, सेफ भी। बकेट के साइड में ऐसे लटकाना छोड़ दो, पानी में गिर गया तो शॉर्ट सर्किट हो सकता है। किसी के सहारे आप ऐसे रख सकते हो। तो इस रील को पूरी इंडिया में शेयर करके सबको बता दो एंड डू फॉलो फॉर मोस्ट ऑफ लाइक दिस।